हाई गाइज, आई एम नंदिनी एंड एज यू ऑल नो दैट आई ही पढ़ाया है. तो हमने काफ़ी जगहों से देखा होगा, पढ़ा होगा कि कैसे मॉडर्न इंडिया पढ़ना चाहिए, कौन सी किताबें पढ़नी चाहिए, बिपिन चंद्रा, राजीव अहिर एक्सेट्रा, एंड प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देखने चाहिए, सिलेबस पढ़ना चाहिए. सो ऑल दैट वी नो, बट समथिंग जो मेरे को लगा कि काफ़ी हिस्ट्री के एडवाइस और सजेशंस में नहीं है और राजीव अहिर की किताबों में भी नहीं है, वो वाले कॉन्सेप्ट्स में आपके साथ डिस्कस करना चाहूँगी. आई विल डिस्कस दोज कॉन्सेप्ट्स विद यू टुडे. कॉन्सेप्ट्स लाइक व्हाट इज सोर्सेज, हिस्टोरियोग्राफी, एजेंसी, सो दैट दे हेल्प यू एनालाइज सम ऑफ द मेन्स क्वेश्चंस. एंड इवन व्हेन यू आर रीडिंग हिस्ट्री फॉर प्रीलिम्स, देन यू शुड ऑलवेज रीड इट विद एन एक्टिव माइंड, नॉट जस्ट कंज्यूम फैक्ट्स. सो नाउ दैट आई हैव कम टू फैक्ट्स, आई start with the first concept that I want to discuss today. What are facts of history? So a lot of people think that facts are just facts. You know, there's 1857 revolt happened. We know that. There's no question about that. But in history, what we have to understand is that history is a discipline that is studied and created by people. People go back and read sources and read things that tell us about history and choose what they find is important. So people went back and studied the history of modern India and thought that, okay, this revolt of 1857 is very important. This is the one we are going to place most emphasis on. This is not as important as the Deccan riots of 1875. This is more important. So this is what we are going to teach in schools more and more. This is what we are going to focus on. So that is something that all people really need to understand, that facts are not just facts. Facts are things that people have chosen to give importance to. So always keep that in mind when you're studying, because when a lot of questions come, like critically analyze, that type of questions you can answer keeping this fact, this opinion in mind, because again, if I'm disputing basis of facts, then I cannot call it a fact. But yes, first thing that I had to talk about was facts. Second thing I have to tell you is what is historiography. So as I said, people choose their facts. Now people also choose how to interpret those facts. What do those facts mean? And different people choose to interpret different facts separately. So that is what we call historiography, history of history writing. Who wrote what and who understood what from which concept of history. Again, अगर मैं 1857 का एग्जाम्पल लेती हूँ, तो 1857 को लोगों ने बहुत कुछ कहा है. किसी ने कहा है कि ये फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस थी, किसी ने कहा है कि ये एक यू नो अर्बन लोकल रिवोल्ट थी कुछ पॉकेट्स में नॉर्थ इंडिया के. तो ये बातें, इस टाइप के अंडरस्टैंडिंग को हम कहते हैं हिस्टोरियोग्राफिकल अंडरस्टैंडिंग. सो दिस इज ऑल्सो एन इम्पॉर्टेंट कॉन्सेप्ट दैट यू नीड टू नो जब आप इन जनरल हिस्ट्री पढ़ रहे हो, कि आप को राजीव अहिर में जो लिखा हुआ है वो गॉस्पल ट्रूथ नहीं है. और अगर आपको ये पता होगा तो आपको आंसर्स लिखने में हेल्प होगी, क्रिटिकली एनालाइज करने में हेल्प होगी. इतने डिफरेंट डिफरेंट क्वेश्चन आते हैं कि जवाहरलाल नेहरू और लॉर्ड कर्जन में क्या सिमिलैरिटी है. तो अगर इस टाइप का क्वेश्चन आएगा तो आपको पता होंगे कि अलग अलग लोगों के अलग अलग पर्सपेक्टिव हैं. तो आप इस बात को सपोर्ट भी कर सकते हो कि नेहरू और कर्जन में सिमिलैरिटीज़ थी, और इस बात को रिफ्यूट भी कर सकते हो और दोनों को मिलाकर एक कॉम्पोजिट आंसर लिख सकते हो. तो अगर आपको इंटरप्रिटेशंस और हिस्टोरियोग्राफी की नॉलेज होगी तो आपको ये बातें इंटरनलाइज करने में ज़्यादा ईज होगी. सो वी हैव कवर्ड फैक्ट्स एंड हिस्टोरियोग्राफी. नेक्स्ट वी हैव टू कम टू सोर्सेज. What are sources of history? So, a source of, there is a lot in history. First, we know that itne sare monuments hain, written documents hain, oral histories hain, living histories hain. So, in sab mein source of history kya hota hai? So, a source of history is that which a historian has chosen to take as important and chosen to study. So, sources jo likhe jaate hain. मोस्ट ऑफ कॉलोनियल हिस्ट्री के सोर्सेज जो हैं हमारे, वो ब्रिटिश राइटिंग के द्वारा हमें मिलते हैं. ब्रिटिश कॉलोनियल डॉक्यूमेंट्स, ऑफिशियल डॉक्यूमेंट्स हैं हमारे सोर्सेज ऑफ हिस्ट्री फॉर मॉडर्न इंडिया, लार्जली जिसके ऊपर लोगों ने पढ़ा है. तो यस, सो दोज आर आर सोर्सेज. इसमें इम्पॉर्टेंट क्या हुए, इसमें अगेन इंटरप्रिटेशन इम्पॉर्टेंट हो गया. मैं अगर आपको 1857 के डेक्कन रायट्स का एग्जाम्पल दूँ,
तो डेक्कन राइट्स में क्या हुआ था कि ओके कुछ पेजेंट्स ने रिवोल्ट किया था, मनी लेंडर्स की बुक्स बर्न करी थी. नाउ हिस्टोरियंस ने पिकअप करे हैं डेक्कन राइट्स कमीशन रिपोर्ट टू स्टडी हिस्ट्री. नाउ दिस रिपोर्ट इज बाय British people. British people thought that the revolt was a law and order problem. The riot was a law and order problem. That is why they called it a riot and not a revolt. They did not see it as a political problem caused by them. So that is where it becomes important to know who is studying the sources, who wrote the source, why they wrote it, and from whose perspective it is written, and most importantly, किसकी बातें हमें नहीं सुनाई दे रही हैं, कौन बोल रहा है उस सोर्स में और किसकी बातें अनसुनी रह गई हैं, उन पेजेंट्स का क्या पर्सपेक्टिव था वो हमारे पास नहीं है. सो दैट इज़ समथिंग वेरी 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 इंपॉर्टेंट दैट यू नीड टू कीप इन माइंड, सोर्सेज ऑफ हिस्ट्री. ओके, सो दैट वी हैव कवर्ड. देन वी कम टू दिस थिंग कॉल्ड एजेंसी. दिस इज रिलेटेड टू सोर्सेज ऑफ हिस्ट्री अगेन, कि हम जो पढ़ते हैं उसमें किसकी बात कही है, किसने कही है और किसकी बात अनसुनी रही है. तो अगर हम एजेंसी के बारे में बात करते हैं तो ये बहुत सिंपल एग्जांपल हो जाता है इसका, कमिंग फ्रॉम विमेन्स राइट्स. विमेन्स राइट्स के इश्यूज़ की अगर हम बात करते हैं तो एजेंसी की पूरी प्रॉब्लम हमें एकदम सामने दिखाई देती है. तो क्या प्रॉब्लम्स हो सकती हैं एजेंसी में, अगर हम 19th सेंचुरी विमेन्स राइट्स के इश्यूज़ के बारे में बात करें तो चार पांच इश्यूज आते हैं, जैसे कि सती, विडोरी मैरिज, फीमेल इन्फेंटिसाइड वगैरह. ये जो इश्यूज के ऊपर जो भी कॉन्टेस्टेशन हुआ ये ज़्यादातर हुआ ब्रिटिश पर्सपेक्टिव से और इंडियन इंटेलिजेंशिया के पर्सपेक्टिव से. ब्रिटिश पर्सपेक्टिव मैं जनरलाइज सिंप्लीफाई करके कह रही हूँ कि ब्रिटिशर्स थे एक सिविलाइजिंग मिशन पे कि हम आपको बेहतरीन बनाएंगे, हमारी सिविलाइजेशन ज़्यादा अच्छी है, हमें ज़्यादा पता है, हमें ज़्यादा आता है, हमारी औरतें ज़्यादा लिबरेटेड हैं, ज़्यादा रैशनलाइज हैं, ज़्यादा ह्यूमनाइज है, हमारी सोसाइटी बेटर है, अब हम आए हैं तो हम आपकी भी सोसाइटी बेटर बनाएंगे. ये हो गया ब्रिटिश पर्सपेक्टिव. दूसरा आया इंडियन पर्सपेक्टिव, वो भी दो तीन तरीकों से था. ये लार्जली मेल पर्सपेक्टिव था जिसने कहा कि नहीं, हमारी जो सोसाइटी है वो हमारा काम है, हमें जो करना जैसे उसको ऑर्गेनाइज करनी है, जैसे उसको रखना है, वो हमारा काम है, हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, आप ब्रिटिश लोग इसमें इंटरफेयर मत करिए. तो हमें अगर सती करनी है तो हम सती का प्रैक्टिस रखेंगे, और हमें अगर विडोरी मैरिज बैन करनी है और एज ऑफ कंसेंट 10 साल की रखनी है तो वो हमारा बिजनेस है. और एक इंडियन ओपिनियन भी था कि हाँ जो ब्रिटिश कह रहे हैं वो शायद अच्छा है, एनीवे हमारी वेदों में ऐसा ऐसा लिखा है तो, या फिर हमारे कुरान में ऐसा ऐसा लिखा है तो हमें अपनी औरतों को इस तरीके से ट्रीट करना चाहिए. बट इस पूरे डिस्कशन में एक बात कहीं नहीं आई कि औरतें क्या चाहती हैं, औरतों की क्या पर्सपेक्टिव है, वो क्या कहना चाहती हैं, ये बात कहीं भी नहीं आई. तो इसीलिए हम कहते हैं कि इस डिस्कशन में जिस तरीके से लिबरेशन ऑफ विमेन हुआ है उसमें विमेन की एजेंसी 19th सेंचुरी में नहीं थी. सो दैट इज समथिंग दैट वी हैव टू ग्रास्प वेरी डीपली. सिमिलरली जब हम पेजेंट रिवोल्ट्स और ट्राइबल रिवोल्ट्स के बारे में बात करते हैं और इसको अगर कांग्रेस अपना एजेंडा बना ले तो काफ़ी जगह पे एजेंसी जो एक्चुअल पेजेंट्स की है वो खो जाती है. कांग्रेस पेजेंट्स की टॉपिक लेती है तो उसको एक पॉलिटिकल प्रॉब्लम कहते हैं, और पेजेंट्स अगर अपना राइट्स के लिए लड़ते हैं तो उसको एक लॉ एंड ऑर्डर रायट कहते हैं. सो दैट पर्सपेक्टिव यू सी विच कम्प्लीटली चेंजेस हिस्ट्री. सो दीज थिंग्स आर वेरी वेरी क्रूशियल टू अंडरस्टैंड. लास्टली आई वुड लाइक टू डिस्कस लैंग्वेज एंड वैल्यू जजमेंट. ये दोनों चीज़ें हिस्ट्री की जो हैं ये बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है और बेटर अंडरस्टैंडिंग हिस्ट्री की बनाने के लिए. तो इसका मैं एक मॉडर्न एग्जाम्पल लूँगी. थिंक ऑफ द टर्म बैकवर्ड. वट डज बैकवर्ड मीन इंग्लिश में? इसका मतलब है प्रिमिटिव, नॉट गुड इनफ, पुराना, अच्छा नहीं है, बैकवर्ड है वो लोग. बट इंडिया में अगर आप बैकवर्ड शब्द के बारे में सोचें तो उसका तो कोई और ही मतलब है. बैकवर्ड मीन्स समवन हु हैज़ बीन हिस्टोरिकली ऑप्रेस, समवन हु हैज़ बीन हिस्टोरिकली डिनाइड अपॉर्चुनिटीज इन इंडिया. दैट इज़ व्हाट बैकवर्ड मीन्स. कम्प्लीटली डिफरेंट मीनिंग्स, राइट? पीपल हियर लड़ते रहते हैं बैकवर्ड स्टेटस के लिए. वी वॉन्ट बी बैकवर्ड, नो वी आर मोर बैकवर्ड. एवरी वन कीप्स फाइटिंग, अ लॉट ऑफ पीपल फाइट ओवर दिस. अब आप सोचिए कि
कि कोई रैंडम इंसान स्पेन से आए एंड ही सीज और शी सीज अ ह्यूज प्रोसेशन डिमांडिंग नो कॉल अस बैकवर्ड गिव अस बैकवर्ड स्टेटस. That person will feel so puzzled, so confused, and they'll think, are Indian people crazy? Who wants to be called backward, right? But agar aap India ka perspective samjho, context samjho, India ki history samjho, culture socho, samjho, polity samjho, then that Spanish person will, Spanish is just general, guys, but that Spanish person will understand why people are vying for the word backward. So at the end of the day, language is just sounds that we give meaning to, right? What am I making? I'm just making sounds, and I know that you understand the sounds that I make. So language is just something that we as people, as human society, have given meaning to. So when you read older history and when you read the past social movements and the past social currents, or ye pure history, like from ancient to modern times ke उसमें जाता है. सो डोंट टेक कोट्स एंड डोंट टेक वर्ड्स एट देयर फेस वैल्यू बिकॉज दे माइट हैव मेंट समथिंग एंटायरली डिफरेंट अ कपल ऑफ सेंचुरीज अगो. दिस इज रियली इंपॉर्टेंट टू अंडरस्टैंड. सो दैट इज व्हाट आई मेंट बाय लैंग्वेज एंड वैल्यू जजमेंट. एंड वैल्यू जजमेंट इज नॉट जस्ट रिस्ट्रिक्टेड टू लैंग्वेज. वैल्यू जजमेंट इज ऑल्सो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट व्हेन टॉकिंग अबाउट सोशल कंस्ट्रक्शंस. सो अगर हम कॉलोनियलिज्म के बारे में बात करते हैं, तो आजकल जो भी कॉलोनियलिज्म के बारे में बात करता है, वो कहता है कि कॉलोनियलिस्ट जो थे, दे वर रूथलेस पीपल, दे वर कम्प्लीटली वैपिड ऑन द इनसाइड, दे हैड नो ह्यूमैनिटी, दे वर हॉरिबल पीपल, दे जस्ट वॉन्टेड टू एक्सप्लॉइट एंड मर्डर एंड एनस्लेव एंड लूट एंड प्लंडर नेशंस अक्रॉस द वर्ल्ड. दैट इज़ द काइंड ऑफ ओपिनियन दैट पीपल हैव अबाउट कॉलोनियलिज्म. But I would like you to consider that 200 or 300 or 400 years ago, colonialism was normal. So the colonialists could have been completely nice people who were just following the structure that their society had created for them. Agar koi British official India aake kaam kar raha hai, so that person is not someone who is just looking to loot and plunder and deindustrialize. Now, I'm not trying to defend colonialism. I'm just trying to give you another perspective. So, that is what I'm trying to help you understand, that putting value judgments of the 21st century on things that happened in the 18th century or 19th century or 7th century or 8th century will lead you astray. So, even when you're writing your answers, don't use value-loaded terms. Don't be like, this Robert Clive was a complete villain. Like, Robert Clive was just doing his job. That is something you need to understand. Even today, there is so much exploitation. We are so exploitative, all of us in the middle class. We have so many people working for us, etc., who we perhaps don't give the basic human rights that we demand ourselves, right? So we have to understand that values of a society change over time and the morals of a society change over time. So do not use the value perspective that you have right now of the 21st century to judge history and to comment upon history. Try to understand their time as well. That's all, guys. These are the few things that I wanted to discuss with you. I'll just do a quick recap. First, I told you that facts are not just facts. Facts are very subjective. Then I told you about historiography, how different people interpret different facts. Then I told you about sources and the problem with written sources, especially that some people are unheard, and whoever creates a source, whoever creates a British colonial document, has his or her own perspectives and own biases and own problems. And someone in a written source is missed out and someone's history is not being told. Then I talked about agency and about value judgment and language and morals of history. So I hope that these things help you in writing answers and in understanding history better and in understanding your own society better. Aur jab aap sab jaake administrators or police officers ban jaate ho, etc., etc., then you're able to retain these things and judge accordingly.
Thank you so much, guys. I hope you enjoyed the lesson.